क्या है और सायरन जब बजे तो हम आम नागरिकों को क्या करना चाहिए, इसी पर हमें बात करनी है। आइए जल्दी से मैं आपको बताता हूं। 7 मई के दिन जब सायरन बजेगा, कहां लगाया जाता है सायरन? प्रशासनिक भवनों में, पुलिस मुख्यालय में, फायर स्टेशन में, भीड़ भाड़ वाले इलाकों में, इन सब जगहों पर ये सायरन लगे होंगे। हो सकता है आप इनमें से किसी एक जगह हो। और सायरन की आवाज कितनी होती है? 2 से 5 किलोमीटर तक इस सायरन की आवाज सुनाई दे सकती है। 120 से 140 डेसिबल की आवाज संभव है। सायरन बजा तो क्या करें? सुरक्षित जगहों पर जाएं। 5 से 10 मिनट में जो सायरन जहां पे बजने के बाद जो जगह खाली करनी चाहिए उसको खाली करें। पहले कब बजा था सायरन? 1971 में बजा था, 1965 में बजा था, 1962 में बजा था। तो अब बहुत टाइम हो गया, एक बहुत पीढ़ी, लंबी पीढ़ी, बड़ी पीढ़ी आ गई जिसको सायरन के बजने का कोई अनुभव देश में है नहीं। अब ये देखिए 5 4 3 2 1 अब आएगा सायरन। डीजे सायरन।